नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। और मैं हरिओम, आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल देसी एक्टर हरिओम भाई। रास्ते में तो तुम्हारे बाप लेते हैं, नाम है सनशाइन। बड़े भैया खाली प्रतिभा की बत्ती नहीं जलती पतलू, कुछ करो कुछ करो। क्या कहूँ, उस समोसे वाले ने मुझे समोसे नहीं खिलाए पतलू। कुछ करो, खाली पेट की दिमाग की बत्ती नहीं जलती। शो ये लो मोटू, खाओ समोसे और फटाफट शुरू हो जाओ, वरना जॉन को पकड़ना है तो तुम्हें समोसे खाने पड़ेंगे, तभी अंदर तुम्हारी शक्ति आएगी। उड़ी बाबा, उड़ी बाबा, 20 साल का तजुर्बा में मैं ऐसा मौका कभी नहीं देखा हूँ। उड़ी बाबा, डॉक्टर छोटा। यार कसम मेरे मरीजों की। हाँ ओ यार, मेरा नाम डॉक्टर झटका। ओ लक्का के बच्चे, तो मेरे साथ जाकर काटे। लक्का के बच्चे बहुत तो चोरी वाला है। रुक जा, तुम्हें आ रहा हूँ लक्का के बच्चे। भाई लक्का ने हमारे सारे नकल काट लिया। ओए लक्का के बच्चे, तू रुक जा, मैं आ रहा हूँ। तूने मेरे भाई को मारा है। गंदे भालू, बदबूदार भालू, मैं तुम्हारे सारे पेड़ काट लूंगा। मेरा नाम लक्का है। अच्छा है। कलमाली भाई देश के नाम पर तिरंगा लेना चाहती थी। हाँ, कौन समझा उसकी बात को? कौन समझा? अच्छा, प्रतिभा से धन कमाया जा सकता है, लेकिन धन से प्रतिभा नहीं कमाया जाता है। ओए देवगन, हमारे काम सिर्फ उल्टे ही होते हैं। हम धन से ही प्रतिभा कमाया करते हैं।